क्या हमें अपने कैट की वैक्सीनेशन करवानी चाहिए या नहीं करवानी चाहिए? करवाएंगे तो क्या क्या साइड इफेक्ट्स आएंगे, क्या बेनिफिट्स मिलेंगे? आज की वीडियो में हम ये सब कुछ देखेंगे। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम ये देखेंगे कि हमें अपनी कैट्स की वैक्सीनेशन करवानी चाहिए कि नहीं करवानी चाहिए। उनमें सबसे पहली चीज़ ये है कि आपको ये पता होना चाहिए कि किन किन वायरसेस के खिलाफ वैक्सीन आती है पाकिस्तान में। सबसे पहले है पैनलिकोपिनिया, हर्पी और कलीसिया वायरस। ये एक ही वायरस के अंदर आती है। चौथा वायरस का वो है रेबीज का। अब हम ये देखते हैं कि ये हमारे कैट में कैसे फैलेगा। सबसे पहले बात करते हैं रेबीज वायरस की। ये वायरस के ऐसे फैलता है कि अगर आपकी कैट खुदा ना खास्ता घर से बाहर चली जाए और उसको किसी स्ट्रे डॉग या स्ट्रे कैट ने बाइट कर लिया, तो उसमें ये वायरस होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। सो पहली चीज़ तो ये कि ये जो वायरस है आपकी कैट में ऐसे नहीं है कि जैसे उन्होंने बाइट किया तो उसमें फ़ौरन से साइंस आना शुरू हो गए। ये साइंस आहिस्ता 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 आते हैं, हफ्ता 10 दिन 15 दिन ले जाते हैं। लेकिन इसमें जो सबसे खतरनाक बात यह है कि अगर ये 10 दिनों के अंदर अंदर इसने आपके घर में किसी को भी काट लिया है तो उसमें भी रेबिस होने के चांसेस हैं। और दूसरी बात करते हैं हम दूसरे वायरसेस की, पैलिकोपिनिया, हर्पी और कलेशिया वायरस। ये एक है, ये इस तरह है कि आपके इर्द गिर्द इन्वायरमेंट में होंगे, ये इन्वायरमेंट में ही रहते हैं। पिछले सर्दी में बहुत ही ज़्यादा केसेस देखने को आए थे। होता ऐसे है कि जैसे यानी कि आपने अपनी कैट को नहला दी है या उसकी कोई जगह चेंज कर दी है, उसके बाद या उसका खाना वगैरह चेंज कर दिया, तो ईशा के दम से जब भी कोई चेंजेस वगैरह करते हैं तो इनकी जो इम्यूनिटी होती है वो डाउन होती है। तो उसमें यह है कि वायरस उन पर अटैक करता है और वो वायरस का शिकार हो जाती हैं। सो ये जो तीन वायरसेस हैं ये तो इतने खतरनाक हैं कि इनमें सर्वाइवल चांसेस सिर्फ 20 to 25% है। और इसमें ये है कि आपकी कैट में 3 दिन के अंदर अंदर सारे साइंस, हर चीज़, आपकी कैट की बहुत ही बुरी हालत हो जाती है। कहते हैं कि हमें वैक्सीन करवानी चाहिए कि नहीं करवानी चाहिए? ऑफ कोर्स करवानी चाहिए, क्योंकि मैंने कुछ ऐसे लोग भी देखे हैं अपने क्लिनिक पे कि वो कहते हैं कि हमें वैक्सीन नहीं करवानी, ज़्यादा एक्सपेंसिव हो गई है। लेकिन बाद में जब उनकी कैट को यही वायरसेस हुए तो उन्हें हद से ज़्यादा पैसे भी लगाने पड़े, लेकिन उसके बाद जो सर्वाइवल चांसेस था वो भी बहुत थोड़ा था और कईयों की तो डेथ भी हो गई। और जो बचे वो भी इस कंडीशन में थे कि उनका बॉडी वेट बहुत कम हो गया, डिहाइड्रेशन हद से ज़्यादा हो गई। सो पहली बात तो ये है कि जो आप बायोफिल पीसीएच यानी पैनलिकोपिनिया, हर्पी और कलीसिया वायरस, ये तो आप लाजमी करवाएं। और जो दूसरा रेबीज है उसकी तो खैर है, क्योंकि अगर आपकी कैट घर के बाहर नहीं जाती, अगर आपकी कैट घर से जाती है तो वो भी आप लाजमी करवाएं। लास्ट चीज़ ये कि हमारे ये जो वैक्सीन वगैरह है इसके हमारी कैट की बॉडी में कोई साइड इफेक्ट तो नहीं आते? नहीं, ऐसा सच कोई साइड इफेक्ट नहीं है। इसके बेनिफिट्स ही मिलते हैं। सबसे पहला तो बस आपने ये चंद चीज़ों का ख्याल रखना है कि जब आपने वैक्सीन करवानी है, सबसे पहले तो आपने जिस दिन वैक्सीन करवाई है उस दिन अपनी कैट को किसी भी किस्म का स्ट्रेस नहीं देना। ना उनका फूड चेंज करना है, ना उनकी डिवर्मिंग करवानी है, ना ही उनके कोई हेयर कट वगैरह करवाना है, कुछ भी नहीं करवाना। ना उन्हें केज में रखना है, ना उन्हें कोई बांध के रखना है। हालांकि कैट्स को तो वैसे बांध के नहीं रखना चाहिए। और दूसरी चीज़ ये कि जब भी वैक्सीन करवाएंगे, अगर तो अच्छी कंपनी की होगी, तो आपकी कैट को एक दफ़ा तो बुखार हो गई होगा, अगले 24 आवर में वो खुद ब खुद ही सही हो जाएगा। उसकी ना ही आपने कोई मेडिसिन देनी है और ना ही उस पर कोई परेशान होना है। आज के लिए इतना ही। जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफिज़।